सारा फ़ैन अपना कंप्लीट हो गया है और अब इसको चलाकर देखते हैं कि किस तरीके से चलता है और कितनी स्पीड इसकी होती है, हवा भी देता है या नहीं। तो यार आप एक काम करें, एक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसकी हवा तो काफ़ी ज़्यादा है और काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ भी कर रही है। तो भाई ये पंखा आप बना सकते हैं, अच्छा वर्क करता है और इसमें कोई ज़्यादा खर्च भी नहीं आता है। लगभग 20 से 30 रुपये में बनकर रेडी हो जाता है।